राम राम दोस्तों, आज है संडे और संडे का लुत्फ उठाने के लिए हम लोग निकल पड़ते हैं बारावकरा वाटरफॉल की तरफ। बारावकरा वाटरफॉल बरगढ़ टाउन से तकरीबन 47 किलोमीटर की दूरी पर है। रास्ता दुई साइड रे जंगल ही जंगल अच्छे लगे। रास्ता गला बेल के आमको नेचर रियल टचटा फील आसी। ये रास्ता टर्निंग मैंने बहुत पड़सी हेथिर लगी टिकी रास्ता नो धीरे धीरे जीवाटा ही मोर हिसाब रे ठीक है। वाटरफॉल तक पहुंचने से पहले हम पहुंचते हैं उस कक्ष पर जहां पर वीर सुरेंद्र साय जी की वीर गाथाओं को चित्र के माध्यम से अति सुंदर तरीके से दर्शाया गया है, जिसके अंदर आने के लिए मात्र 5 रुपये का एंट्री फीस लगता है बस। पर हाँ, इन तस्वीरों को देखकर बड़ी खुशबम सी आती है। पता चलता है कि हमारे इलाकों में भी कोई ऐसा वीर हुआ करता था जिसके तलवार के आगे दुश्मनों का गला खुद ब खुद कलम हो जाता था। और इसी कक्ष के दक्षिण दिशा में बनाया गया है एक बच्चों का पार्क, जो कि बहुत ही खूबसूरत है। हालांकि वो अभी कंस्ट्रक्शन के अंदर है और 4-6 महीने के अंदर पूरी तरह से बन जाएगा और 4-6 महीने के बाद चमचमाता हुआ दिख रहा होगा बारावकरा का स्मारकी कक्ष भी। बेहद ही हसीन हमारे स्टार्टर के बाद हम निकल पड़ते हैं अपने मेन कोर्स की ओर। जी हाँ, यानी कि वाटरफॉल की ओर। म्यूजियम से लेकर वाटरफॉल तक का रास्ता थोड़ा कच्चा है, यानी कि मिट्टी से बना हुआ है, जिसके कारण हम आपको वहाँ का वीडियो नहीं दिखा पाए, क्योंकि वहाँ पर अगर हम वीडियो बनाते तो हम अपने मोबाइल से हाथ धो बैठ सकते। वाटरफॉल से लौटने के बाद हम थोड़े ठंड फील कर रहे थे, इसलिए हम वापस गए म्यूज़ियम के अंदर और वहाँ पे चाय और नाश्ते में पकोड़े मिलते हैं, मंगवाए और उसका लुत्फ़ उठाया और बहुत मज़ा आया। थैंक यू। फिर मिलते हैं अगले ब्लॉग में।